नमस्कार दोस्तों, शुभ किचन बीना में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मसाला गुड़। हमने एक कटोरी मूंगफली की ली है और ये हमने 500 ग्राम गुड़ लिया है और एक ही कोपरा लिया है। इससे बनाएंगे हम। अब सबसे पहले हम मूंगफली को सेक लेते हैं। अब ये हमने पैन पे ये मूंगफली डाल दी है। अब मूंगफली को सेक लेते हैं और जब तक मूंगफली सीख ली है हमारी, जब तक हम ये गुड़ है इसको छोटा छोटा काट लेंगे और ये कोपरा है इसको आधे को हम काट लेंगे। ये हमारी मूंगफली यहाँ सीख गई, देखो इसका छिलका उतर जाएगा ठंडा होने पे। अब ये मूंगफली ठंडी होती है जब तक अब हम इस खोपरे को भी सेक लेते हैं थोड़ा सा। ये खोपरा भी सीख गया है। अब इसको हम प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं। अब इसमें हमने ये थोड़े सफेद तिल लिए हैं, उनको भी थोड़ा सेक लेते हैं। 1 चम्मच तिल की है, 1.5 चम्मच और 1.5 चम्मच सौंफ की है। ये बहुत अच्छा लगती है इसमें। ये हमारे तिल और सौंफ सीख गई है। इसको भी गैस को ऑफ कर देंगे और इसको कटोरी के अंदर निकाल लेंगे हम। ये हमने सेक लिया है, इसका छिलका हटा लिया मूंगफली का। अब हम मूंगफली को भी पीस लेंगे और एक खोपरे को भी पीस लेंगे। ये हमने खोपरा पीस लिया है और मूंगफली भी पीस ली है। अब हम एक थाली लेंगे। सबसे पहले इसके हम घी लगाएंगे। घी को चारों तरफ से लगा देंगे इसे। अब हम गैस की तरफ चलेंगे। गैस पे पैन रखा है, इसमें हम 1 चम्मच घी के डाल देंगे। घी हमारा गर्म हो रहा है, घी हमारा मेल्ट हो गया है। इसमें हम ये दूध डाल देंगे। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे इसमें। ये हमारा गुड़ मेल्ट हो गया है, देखो। हमें इसकी कोई चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ गुड़ को पिघलाना है। अब गैस को कर देंगे ऑफ और हम ये डाल देंगे। ये मूंगफली भी डाल देंगे और ये खोपरा भी डाल देंगे इसमें। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये तिल और सौंफ भी डाल देंगे इसमें। और ये हमने काली मिर्च 10-12 काली मिर्च को दरदरा कूट लिया है। इसमें अच्छा लगता है ये काली मिर्च। आप इसका पाउडर भी डाल सकते हो। ये हमने जायफल लिया है, जायफल को पीस लिया है बारीक बारीक। ये वाला जायफल जो सर्दी में बच्चों को दिया जाता है। 4-5 इलायची पाउडर है, ये भी डाल देंगे। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे इस तरह। ये हमारा मिक्स हो गया है, देखो। अब इसको हम थाली के अंदर डालेंगे। ये हमारे थाली के अंदर इसको सेट कर दिया है। अब इसको हम गरम गरम को ही थोड़ा हम इसके पीस काटेंगे। अब ये गरम गरम में कट जाएंगे, बाद में नहीं कटेंगे, ठंडे होने के बाद में। ये हमारा देखो मसाला गुड़ बनके तैयार है, देखो। ये आप रात को 1 गिलास दूध के साथ में पी सकते हो इसको। आधा और बच्चों को दे तो आप आधा पीस दे सकते हो। ये सर्दी जुकाम बुखार, खून की कमी, थकान वगैरह, कमर दर्द वगैरह, इसके लिए ये मसाला गुड़ है। आप ऐसे बना सकते हो। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।